नमस्कार। वेदचू चैनल पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान मौसम के बारे में। आज दोपहर से लगाकर शाम तक कैसा रहेगा राजस्थान के क्षेत्रों का मौसम। तो राजस्थान के क्षेत्रों में अभी की टाइम देखा जाए तो गंगानगर है, कुछ बीकानेर के क्षेत्र है, जैसलमेर के पश्चिमी क्षेत्र में कहीं कहीं मेघ के साथ मध्यम से लगाकर तेज बारिश का दौर जारी है। और जोधपुर के पश्चिमी भागों में कहीं कहीं लगभग बारिश का दौर चल रहा है, लेकिन आगामी लगभग 5 से 6 घंटों के दौरान देखा जाए तो जैसलमेर के क्षेत्र बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, नागौर, जोधपुर के जो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र से लगाकर जालोर, सिरोही, पाली के क्षेत्र काफ़ी क्षेत्र पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना बन रही है। लगभग शाम के 8-9 बजे तक इस बारिश का दौर चलने की संभावना रहेगी। और 8 बजे के बाद में ज़्यादातर भागों में मौसम एक बार फिर से शांत हो जाएगा कल सुबह तक। तो सबसे पहले राजस्थान के दक्षिण पश्चिम जिलों की बात कर लेते हैं कैसा रहेगा मौसम। तो यहाँ पर जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही, पाली के क्षेत्र में ज़्यादातर भागों में काफ़ी घने बादल की आवाजाही बन रही है और काफ़ी जगहों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना बन रही है। जैसलमेर के भागों में खासकर जैसलमेर के उत्तर पश्चिम भागों में देखा जाए अगले 5 से 6 घंटों के दौरान काफ़ी मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। जो तनोट माता मंदिर से लगाकर मोहनगढ़ के आसपास क्षेत्र से लगाकर जो पाकिस्तान के सटे हुए क्षेत्र हैं, कुछ बीकानेर जो जैसलमेर के सटे हुए क्षेत्र है, इन क्षेत्र में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर लगभग अगले 5 से 6 घंटों के दौरान देखने को मिलेगा। जैसलमेर शहर से लगाकर शाम के आसपास क्षेत्र है, देवीकोट के आसपास क्षेत्र है, रामदेवरा, पोखरण, साधन लाठी के आसपास क्षेत्र है, नाचना है। कुछ जोधपुर के पश्चिमी क्षेत्र हैं जो दच्चू, फलोदी, आसलाई के आसपास क्षेत्र है, क्षेत्रा, सुलकतला और फलोदी हैं, दैणों के आसपास क्षेत्र है, औषाडी और जो भोपालगढ़, ओसिया, त्योरी के आसपास क्षेत्र है, मतानिया है। और जो छाड़ी के आसपास कहीं कहीं छाड़ी हैं जो ओसिया से लगाकर जो कुछ ओसिया से लगाकर जो लोअर के बीच वाला क्षेत्र है वहाँ पर कहीं कहीं मध्यम से लगाकर 1-2 जगहों पर मूसलाधार बारिश का दौर देखने मिलेगा। जोधपुर शहर से लगाकर जोधपुर के अगुलई बालेश्वर के आसपास क्षेत्र हैं, कुछ केरू के आसपास क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। जोधपुर के पूर्वी क्षेत्र माते जो बिलाड़ा, लूणी, भोपालगढ़ से लगाकर जो आशिंदा के आसपास क्षेत्र हैं, जो शॉर्ट पाली और जोधपुर के जो पूर्वी क्षेत्र सटे हुए हैं उन क्षेत्र में कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश का दौर देखने मिलेगा। जो जोधपुर के पूर्वी क्षेत्र में ज़्यादातर भागों में खंड बारिश होने की संभावना है, कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। अगर बाड़मेर के क्षेत्र की बात करें तो बाड़मेर में कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश का दौर अगले 4 से 5 घंटों के दौरान देखने मिलेगा। ज़्यादातर भागों में हल्की बारिश होने की संभावना है बाड़मेर के क्षेत्रों में अगले 5 से 6 घंटों के दौरान। कुछ एक क्षेत्र पर कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। और बाड़मेर के शहर के आसपास में कहीं कहीं मेघ गरज के साथ हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। और जालोर, सिरोही, पाली के क्षेत्रों में देखा जाए तो काफ़ी जगहों पर अगले 5 से 6 घंटों के दौरान कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। पाली, जालोर के क्षेत्रों में देखा जाए तो कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। कुछ क्षेत्रों में काफ़ी तेज बारिश देखने को मिल सकती है। जालोर और जो पाली के जालोर, सिरोही के सटे हुए क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों में पाली में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश का दौर देखने को मिल सकता है। और सिरोही की बात करें तो सिरोही के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर लगभग अगले 5 से 6 घंटों के दौरान कहीं कहीं मध्यम से लगाकर भारी बारिश होने की संभावना है। खासकर सिरोही के जो उत्तरी क्षेत्र आते हैं जो कुछ सिरोही शहर से लगाकर स्वरूपगंज और जो अम्बासी के आसपास, माउंट आबू के आसपास क्षेत्र है, आबू रोड है, जो पाली सिरोही के सटे हुए क्षेत्र उन क्षेत्र में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने मिलेगा। और पाली में भी लगभग अगले 5 से 6 घंटों के दौरान देखा जाए तो कहीं हल्की तो कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना बन रही है। उसके बाद बात करते हैं दक्षिण पूर्व जिलों की। दक्षिण पूर्व जिलों में जो बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर कहीं हल्की तो कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। और राजसमंद के क्षेत्र हैं, उदयपुर के क्षेत्र हैं, चित्तौड़गढ़ के क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर 1-2 जगहों पर मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। ज़्यादातर भागों में खंड बारिश होने की संभावना रहेगी, लेकिन खंड बारिश के साथ 1-2 जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। और 12 कोटा, बूंदी, 12 झालावाड़ के आसपास क्षेत्र हैं जो झालावाड़ है, कोटा है, बूंदी है और जो चित्तौड़गढ़ के और कोटा के जो सटे हुए क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर लगभग अगले 5 से 6 घंटों के दौरान कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। झालावाड़, बारां, कोटा के क्षेत्र में कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। दोपहर से लगाकर लगभग शाम तक देखा जाए इन जिलों में काफ़ी तेज बारिश होने की संभावना है। और भीलवाड़ा के क्षेत्र हैं, अजमेर के क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर लगभग अगले 5 से 6 घंटों के दौरान जो टोंक के क्षेत्र हैं काफ़ी जगहों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना बन रही है।
उत्तर पूर्वी जिलों की बात करें, उत्तर पूर्वी जिलों में जो नागौर के क्षेत्र हैं, सीकर, जयपुर, दौसा, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, अलवर और झुंझुनू है, शुरू है, इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर आज तेज़ बारिश होने की संभावना है। और नागौर के खासकर कुसेरा के आसपास क्षेत्र में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश होने की संभावना है। कुचेरा है, डिगना, डीडवाना, मकराना और मेड़ता सिटी के आसपास क्षेत्र है और खियूसर, जायल के आसपास क्षेत्र हैं और नागौर शहर से लगाकर इन क्षेत्रों में लगभग नागौर के पश्चिमी क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर जो कुछ जोधपुर के सटे हुए क्षेत्र हैं और जो बीकानेर के सटे हुए क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों में काफ़ी मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश का दौर है। लगभग आज दोपहर से लगाकर शाम तक इन जिलों में काफ़ी जगहों पर बारिश का दौर देखने को मिलेगा। और शुरू के कुछ जो शुरू के चाकसू के आसपास क्षेत्र हैं, लाडू के आसपास क्षेत्र हैं, शुरू शहर के आसपास में देखा जाए तो शुरू शहर से लगाकर शहर के जो उत्तर पश्चिम क्षेत्र आते हैं उन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश होने की संभावना है। और कुछ क्षेत्रों में मूसलाधार बारिश से लेकर कहीं कहीं भारी बारिश भी शुरू के क्षेत्रों में लगभग आज दोपहर से लगाकर शाम तक देखने मिलेगी। और झुंझुनू के कई क्षेत्रों में काफ़ी तेज़ बारिश होने की संभावना है, झुंझुनू है, अलवर के क्षेत्र में। उसके बाद बात करते हैं उत्तर पश्चिम जिलों की। उत्तर पश्चिमी गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर के क्षेत्र में, इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर लगभग आज दोपहर से लगाकर शाम तक देखा जाए तो काफ़ी तेज़ बारिश होने की संभावना है। बीकानेर के जो कुछ देशनों के आसपास क्षेत्र हैं, कोलायत हैं, लूणकरणसर के आसपास क्षेत्र हैं, खजवाला, रजीतपुरा के आसपास क्षेत्र हैं, रावला मंडी के आसपास क्षेत्र हैं और जो कुछ जो बीकानेर शहर से लगाकर जो उत्तरी क्षेत्र आते हैं, बीकानेर के जो गंगानगर के छठे हुए क्षेत्र, उन क्षेत्र में काफ़ी तेज़ बारिश होने की संभावना है। और गंगानगर, हनुमानगढ़ के शहर के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश होने की संभावना रहेगी दोपहर से लगाकर लगभग शाम तक। और जो संगरिया, सरदार शहर से लगाकर परबसर के आसपास क्षेत्र हैं, साधु शहर, इन जिलों में काफ़ी जगहों पर लगभग आज दोपहर से लगाकर शाम तक देखा जाए तो काफ़ी तेज़ बारिश होने की संभावना बन रही है। तो ऐसा रहेगा राजस्थान क्षेत्र का मौसम। जय हिंद, जय भारत।